क्या आप जानते हैं करोड़ों रुपए खर्च करके बनाई गई बिल्डिंग को वापस क्यों गिराया जाता है और कई बार तो पूरे शहर की बिल्डिंग को ही विस्फोटक लगाकर ब्लास्ट कर दिया जाता है। आखिर इन बिल्डिंग को गिराने के बजाय किसी को रहने के लिए फ्री में क्यों नहीं दे देते, चलिए जानते हैं। दोस्तों, एक बिल्डिंग को गिराने के पीछे कई कारण होते हैं, जिसमें से पहला है जब कोई इमारत अधूरी बनी हो। ऐसे में बिल्डिंग बनाने वाली कंपनी उन्हें पूरा करने से पहले ही दिवालिया हो जाती है, तो सरकार बिल्डिंग को गिराने का फैसला करती है। और अगर कोई बिल्डिंग पूरी बन जाए लेकिन खराब टेक्नोलॉजी से बनी हो, यानी उसे कम पैसे खर्च करके बनाया गया हो, तो उसमें लोगों का रहना खतरनाक हो सकता है। ऐसे में भी बिल्डिंग को गिराना पड़ता है। और बिल्डिंग गिराने का सबसे बड़ा कारण है जब वो किसी और की जगह पर बनी हो। ये बिल्डिंगें इलीगल तरीके से बनी होती है। वीडियो पसंद आई, सब्सक्राइब करें।